कंस्ट्रक्शन साइट पर सायरन बजने का मतलब है तुरंत खतरा मौजूद है या प्राकृतिक आपदा। यह आग, गैस रिसाव, ढांचा गिरने या क्रेन दुर्घटना का संकेत हो सकता है। सायरन बजते ही काम तुरंत बंद करें, मशीन और बिजली के उपकरणों से दूर रहें और साथ काम करने वाले को भी सूचित करें। घबराएं नहीं, शांत रहें और सुरक्षित रास्ते से बाहर निकलें। याद रहे, बाहर जाने का रास्ता उचित और ध्यान में रहे। सभी कर्मचारी तुरंत असेंबली पॉइंट पर इकट्ठा हों, यही सबसे सुरक्षित स्थान होता है। सायरन को कभी नजरअंदाज न करें। सुरक्षा आपकी जिम्मेदारी है। सतर्क रहें, सुरक्षित रहें।